जी भाई क्या हुआ इसको? भाई ये ग्लैंडर चल नहीं रहा, अभी लेके आए चेक कर रहे हैं। ये डायरेक्ट तो चल रहा है, डायरेक्ट पे चल रहा है, वैसा वो नहीं चल रहा है, वैसा नहीं चल रहा काल भाई। तो भाई आप देख सकते हैं भाई यहाँ से चेक कर रहा है और ये चेक करने डायरेक्ट पे चल रहा है बल्ब। हाँ, अगर ये डायरेक्ट नहीं होता तो बल्ब नहीं चलता। नहीं चलता, डायरेक्ट तो 11,000 एम्पेयर है। नहीं ये कितने एम्पेयर का है? हाँ 11,000 नहीं यार। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। यार ग्राइंडर होते हैं ना, इसके बारे में मैं आपको मालूमात दूंगा कि ये किस काम में आते हैं। ये एक से एक मशीन है, इसके प्राइस ये वो। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? अबे यार तुम्हारे पास ये जो ग्राइंडर है, ये जो ख़राब हो जाते हैं तो ये इधर लटका दे तो या इसमें से कोई सामान निकाल दो? सामान वगैरह काम में ले लेते हैं, करने के काम आएगा। अच्छा सामान नहीं मिलता, सामान निकाल के तो हमारे व्यूवर्स को कोई ऐसी चीज़ बताओ जो इनके कम निकलता है। कौन सा अच्छा वाला ग्राइंडर है इसमें बताओ। कंपनी का जो ग्राइंडर है, हाँ डोंची कंपनी का है। डोंची अच्छा ग्राइंडर है, इसकी 3 महीने की वारंटी होती है। अच्छा भेज दिया। ये क्वालिटी वाइज नंबर 1 ग्राइंडर है। अच्छा डोंची कंपनी का। डोंगचिंग का कितने का भाई ये? 8,800 रुपये की इसकी। तो भाई ये देख सकते हैं। हाँ चला के दिखाओ। डोंची कंपनी डोंगचिंग का। ओए कितनी हवा आ रही है भाई इसके अंदर। तो यहाँ से आ रही है हवा, कहाँ से आ रही है? यहाँ से। इस पर आगे इसके प्लेट लगेगी, क्या लगेगी? कटर लगेगा, प्लेट लगेगी इसका। प्लेट लगेगी। खोल के खोल के और अगर जैसे ये कितने का बताया आपने? 8,800। 10% इस पर डिस्काउंट है, 7,800 रुपये। और ये वाले जो लड़ी हैं जो ख़राब हैं ये सारे? ये भी चालू है, यूज़ में है सारे। ये अलग अलग 3,000 तक का मिल जाएगा, 3,500 तक का यूज़ में। जापानी ग्राइंडर शेरशाह से लाते हैं जो। सही से जी। और ये भाई की इसको क्या हुआ? इसका तार कौन सा? बहुत है। ये कौन सा? एल टी के मतलब मायने? एलटी का मतलब ये है कि ये इसमें हैमर वगैरह भी 3 ऑप्शन इसके अंदर होता है। बड़ी टाइट लग रही है, तो जापानी लग रही है। 3 ऑप्शन होते हैं, ये ऑप्शन दिए हैं इसके। ये लकड़ी लोहा सब में सुराख करती है ये। सही। इसके 3 ऑप्शन होंगे। इसके आगे भी ये प्लेट लगता है ऐसा? नहीं खाली ट्रे लगता है इसके आगे। ये अच्छा सुराख करती है बस। सही। अगर इसमें कोई खराबी आ जाए तो क्या? मैक्सिमम कार्बन वगैरह खराबी आती है, कार्बन चेंज हो जाते हैं। जल वल तो नहीं आती? जल जाती है, इलेक्ट्रॉनिक चीज़ है, आपको पता है, चलेगी तो खराब भी होगी। ये वाली ये भी यही है? जी, ये भी ये चीज़ है। ग्राइंडर है ये छोटा है, ये 5 इंच का। आपका जो बेसिक जो काम है वो ग्राइंडर का ही है? जी, ग्राइंडर ड्रिल मशीन। अच्छा, ग्राइंडर और ड्रिल मशीन का। तो कोई ऐसी जापानी मशीन है जिससे कटाई जो तोड़ता वगैरह है ना, तोड़ता वगैरह है छत में, वो जो टक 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 टक? जी वो मशीन। ये वो एक्सीवेटर के अंदर जो लगती है? हाँ समझ गया। वो मशीन है। अच्छा भाई गाइस देख सकते हैं आप, ये तो एक्सीवेटर जो बड़े होते हैं ना, वो स्टार्ट कर लिए भाई। तो ये कितने की है? ये हम बेचते हैं 8,500 रुपये की। तो इसके अंदर जो ड्रिल लगती है वो कितने की लगती है? वो हाँ छेनी। अच्छा छेनी दिखाओ। तो भाई देख सकते हैं आप, छेनी भाई निकाल रहा है। और ये देखें आप। दिखाते हैं इसको। हाँ चला के थोड़ा सा दिखाओ यार। वो कौन सा मशीन है? नीचे वाला? ये मशीन अच्छी है, मशीन है, जापान की मशीन है, ओरिजिनल मशीन है ये। अच्छा बहुत प्यारी मशीन है ये। बेटा आप हाथ बचा के ज़रा है, थोड़ा सा 1 मिनट रुकना। हाँ चलाओ। बस बहुत है। हमारा बहुत अच्छी मशीन। हाँ अच्छी लग रही है यार वो। छेनी है इसका, सारे दर्जा का पार्ट्स वगैरह सब मिल जाता है इसका। अच्छा जी, सारा पार्ट इसका मिल जाता है इसका। तो अगर ये छेनी कितने तक की मिलती है इसके साथ ही, ऐसी के साथ फ्री दे दो? नहीं, ये छेनी इसका छेनी अलग से मिलती है। सही। छेनी अलग से मिलेगी, नई छेनी है 700 रुपये की, 600 रुपये की नई छेनी मिलती है। अलग अलग रेट है छेनी के। 500 सही। तो छोटी छेनी, अच्छा ये इसका सेट अलग आता है? ये है, 100 रुपये का पड़ेगा आपको। ये बिलोर है, तो ये आता है। अच्छा वाला ब्लोअर कितने का है? अच्छा वाला बिलोर कंपनी का आपको पड़ेगा 4-4.5 वो कौन है आपके पास? ये मिल जाएगा। ये कौन सा वाला है? ये रहा मेरे पास, उसको भी चला के हाँ दिखाऊं? हाँ दिखे काली। गाइस ये जो है ब्लोअर है। पाइप ये, हाँ ये पाइप इस पर लगेगा ऐसे करके। ये रहा सही। पाइप किया इसको ऊपर। ये रहा वो हवा मांग रहा है, नीचे करके दिखा भाई। ये देखें हवा, देखें हवा का प्रेशर देखें आप। इनके कपड़ों पे मारो।
टोपी नहीं उड़ा देना इनकी। अच्छी कंपनी भाई, सब अच्छी कंपनी है, वाटको कंपनी अच्छी कंपनी है। तो इसके अंदर जो फॉल्ट निकलेगा वो ज़्यादा से ज़्यादा क्या निकल जाता है? कितना फॉल्ट कार्बन वगैरह का होता है, कार्बन का 1.5 महीने 2 महीने में चेंज करवाना पड़ता है टाइम से। सही। बाकी बड़ा फॉल्ट जो आता है कार्बन का आता है, मोटर होती है इसमें ऑयल वॉयल तो नहीं डलता अलग से? और इसमें ग्राइंडरों में ग्राइंडर में डलता है ग्रीस। अच्छा यहाँ पर महीने में जी खुल के ग्रीस लगता है इसके अंदर, ज़्यादा नहीं लगाना, गर्म ना हो गई। सही। आपको एक चीज़ दिखाऊंगा बड़ी ज़बरदस्त, वो आपने देखा होगा लकड़ी वाले जो पट्टे होते हैं, पट्टे पे जो दरवाजे की खिड़कियाँ, उस पर जो फैंसी डिज़ाइन बनते हैं ना, तो वो इनके पास एक मशीन है, वो दिखा रहा है भाई, लेकिन वो डिज़ाइन नहीं बना सकते, लेकिन वो एंटीक मशीन है, बहुत ज़बरदस्त। मैं आपको दिखाता हूँ, इनके साथ है, ये है वो मशीन। तो ये जो है पट्टों पर जो रख कर ना अपना डिज़ाइन बन सकते हैं। ये देखें ऊपर नीचे करके टिप लगता है इसके अंदर, टिप लगता है इसके अंदर, ये रहा ये। अच्छा भाई, ये कितने की है? ये कितने की मशीन है? ये 5,500 रुपये की किलो है। 5,500 वो है रूटर की, रूटर ये खुल जाता है ऐसे करके, यहाँ बर्मा लगता है इसके अंदर। ये गिलास की सेटिंग दी हुई होती है, गिलास के अंदर ऊपर नीचे इतना करना है, सही। ये करके लकड़ी के ऊपर ऐसा डिज़ाइन बनता है इसके अंदर जो, अच्छा ये जो डिज़ाइन बनता तो है, लेकिन यहाँ पर जो इसके फरमा कुछ लगता है अंदर। हाँ, बर्मा लगता है इसके अंदर जी। है ना? देखा चाबियाँ होती हैं, चाबियाँ होती हैं, नहीं, वरना खोल के दिखा देता मैं आपको। और ये खुलता है सही और ऐसे बर्मा लगता है इसके अंदर, ऐसे बर्मा। सही। हाँ दिखाओ, ये देखें भाई, ये चाबियाँ हैं इसकी, ये रूटर का लग रहा था मुझे। तो भाई ये चाबी लगा रहे हैं, इसको खोलने की नहीं है। ये चाबी टाइट लगा दिया, बर्मा लगा दिया, बर्मा टाइट कर रहा हो। तो ये चला के दिखाओगे अभी? भी चला के दिखा रहा हूँ इसके। गिलास ये तैयार कर रहे हैं भाई, ये इनके पास आ गया सामान, जिससे ये डिज़ाइन बनाएंगे थोड़ा सा। ज़रा आप देखें, ये लकड़ी वाले जो है बनाते हैं अपने डिज़ाइनों के, वहाँ पे जो दुकानें होती हैं उनकी, जो देख सकते हैं भाई ने प्लग लगा दिया और ये चला रहा है। देखें, हाँ। अच्छा ये कटेगी, ब्लेड में धार नहीं है। तो गाइस मैं आपको सिर्फ इतना बता सकता हूँ कि ये इस तरीके से इसकी में सेटिंग बनती है। देखें आप, ये पूरा जो है ना, ये पूरा डिज़ाइन बना देगी अगर ये इसके अंदर धार होती तो। ऐसे ही है ना? जी ऐसे ही है, धार नहीं है ना सर में हमारे। भाई ये जो है हैंड कटर है, ये तो आपको पता ही होगा। ये कितने का भाई? ये 7,500 तक का, 8,000, 7 इंची का ब्लेड लगता है इसके अंदर। तो इसका ब्लेड तो दिखाओ, 7 इंच वाला। ओहो सही है वो, बस खुल के ब्लेड लग जाएगा। तो ये ब्लेड टूटा हुआ है, ऐसे टूटा हुआ नहीं है, खराब है ना? दिखा रहे हैं इस तरीके से इसकी डमी है, समझ लो एक तो। ये ऐसे होगा ब्लेड। तो आपकी ये औजार हैं, ये सारे औजार हैं। ये किस काम में है? ये आर्मेचर खिलाता है, ग्राइंडर के अंदर लगा हुआ है। भाई ये सारे ग्राइंडर की वो पड़े हैं आपके पास? अलग-अलग मशीनों के अलग-अलग है तो ग्राइंडर की ना, ग्राइंडर LT है ग्राइंडर की। सही। कि नहीं आई मैं आपके पास? ये सब बनने आएंगे। ये बनना है। तो एक ही, अगर जैसे ज़रा सा इसमें कोई काम निकल जाता तो कितनी मजदूरी लेते आप लोग? अलग अलग है, कार्बन के 150 रुपये होते हैं, तार कंपनी का है, प्रेस कोड। प्रेस कोड कंपनी। ये चला के दिखाओ, इसका प्रेशर कितना है? इसका प्रेशर के एम्पियर तो बताता होगा कितना है? प्रेशर के एम्पेयर ये 15,000 एम्पेयर। 15,000 एम्पेयर। ये तो बंदा, तो भाई ये 15,000 एम्पेयर का है भाई। 400 वाट का। 400 वाट बिजली तो नहीं घसीटता दादा? नहीं 400 वाट कम है ना। अच्छा 400 वाट। ये कितना है, कितने का? ये पड़ेगा 3,800 रुपये का। 3,800 रुपये का। स्कीम में सही है यार। ओह ज़बरदस्त हवा आई है। काफ़ी तेज़ हवा है। बस तो भाई अभी जो है इनके पास ये रिपेयरिंग की नहीं आया। क्या मसला हो गया इसमें? चेक करेंगे भाई, अभी लेके आया, देखो पंखे का मसला बता रहे हैं भाई ये। तो भाई इनके पास जो है अभी ये ब्लोअर आया है, इसके अंदर जो है ना हवा का मसला आ रहा है। अभी भाई बताएंगे इसके अंदर क्या मसला है, ये देखकर। फैन खराब लग रहा है। फैन तो चल रहा था। अच्छा वो भी मसला हो जाता है डबल। शुरू पड़ गया था उसको फैन के, तो वो घूमता नहीं है, सिर्फ मोटर चल जाती है, फैन रुक जाता है। अच्छा ये भी मसला होता है। शुरू पड़ गया।
पंखा ख़राब हुआ और चलाते गए इसको हीट हो गया, अच्छा, पकड़ लिया। ऐसा होता है? ऐसा भी होता है, ऐसा होता है? हाँ। अगर पंखा ज़्यादा चलाते रहो तो हीट हो जाए, पकड़ लेता है बिलोर पर। ये हीट अच्छा। चलाते गए तो ये निकलेगा कैसे अब? अभी निकलेगा तो कट के निकलेगा, काटेंगे तो अभी काटोगे इसको? लिया किसने पकड़ लिया इसको? भाई इन्होंने चला के एल्फी वगैरह डाल दी, हाँ, इन्होंने खोल के पैकिंग अच्छा है। लगा देंगे, हमारे पकड़ लिया, वरना इतना मुश्किल नहीं है, आसानी से बाहर अच्छा, एलवी डाल दी भाई ने? जी, एल्फी वगैरह डाल दी तो काट के निकालेंगे। अभी भी नहीं निकल रहा। अभी भी नहीं निकल रहा, वो फंस गया ना, एल्फी ने पक्का कर लिया उसको, एल्फी ने सारी बात ये एल्फी ने पक्का कर लिया। ये वो पंखा जो लगेगा, क्योंकि उन्होंने इसमें एल्फी डाल दी थी भाई ने, तो अभी ये लगे हुए हैं अभी भी ऑपरेशन के अंदर, लेकिन पंखा जो है ना निकल नहीं रहा। वो गर्म हो गया क्या? केमिकल आ रही है, केमिकल हीट दे देते हैं ना सिलेंडर। बहुत पहले केमिकल से बना हुआ ये। रोज़े के आई होप आपको मेरा ब्लॉग आज का ज़रूर पसंद आएगा, तो ब्लॉग को करते हैं पर नेक्स्ट ब्लॉग में अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। मेरी वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर करना ना भूलिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। अल्लाह हाफिज़।